welcome back to another video. So today we are going to do some mods on my action cam. So many people ask me how my audio clarity is so good on my action camera whenever I am motovlogging on my bike. The wind noise is very minimal, so let's get started. Back from the dead. तो हमें लगेगा एक कैमरा. So the cam I am using is GitHub G3 Duo, as you people can see. एक स्क्रू ड्राइवर, मोबाइल खोलने वाला कोई भी चल जाएगा. And I have also got a screwdriver set which you can easily get it for 100 to 150 rupees. तो ये मैंने पहले से ही कट कर दिया था क्योंकि इसमें मुझे एक्सटर्नल माइक यूज़ करना था. और तो इसको अभी ये केसिंग में से बाहर निकाल लेते हैं. तो कैमरा कुछ इस तरह से दिखता है. तो सबसे पहले बैटरी निकाल लेंगे. सो दिस इज़ द पुल टैब. तो सबसे पहले इसके आगे का कवर खोलना है. I'll better use my nails. तो बहुत ही इजीली अपने नेल से ये निकल जाता है. तो कैमरा कुछ ऐसे दिखता है. ये मैंने पहले भी खोला था बस आपको दिखाने के लिए. ये बस एक एंटीना होता है वाईफाई का, तो ये मैंने यहाँ पे ऐसे ही छोड़ दिया था. तो अभी यहाँ पे दिखेंगे 1 2 3 एंड 4 स्क्रूज. तो बस 4 स्क्रूज निकाल लेते हैं. अब इसके जो 3 रिबन वायर्स है वो निकाल लेंगे. बस ये टैब को ऊपर पुश कर देना. और अब ये इजीली इसे बाहर निकल आएगा. ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना, नहीं तो कोई वायर टूट जाएंगे. वायर इधर निकाल लेता हूँ. तो इसके पीछे डिस्प्ले का रिबन वायर है वो भी निकाल लेंगे. तो कुछ इस तरह का है अपना मेन मदरबोर्ड कैमरा का. तो बस आपको क्या करना है, ये जो रहता है ये होता है इसका इंटरनल माइक. और गिटअप ने ऐसा सिस्टम दिया है इनके कैमराज में, अगर इसका एक्सटर्नल माइक कनेक्ट किया तो इसका इंटरनल माइक भी चालू होता है. ना कि गोप्रो की तरह अगर एक्सटर्नल माइक लगा दिया तो इंटरनल माइक बंद हो जाएगा. तो इसमें बस ये जो माइक दिख रहा है आपको, ये वाला, इसके ऊपर मैंने टेप लगा दी है.
आप देख सकते हैं टेप। और टेप के साथ मैंने थोड़ा सा केसिंग के अंदर ये कॉटन का पीस डाल दिया था, जो कि इसमें ज़्यादा विंड नॉइज़ ना जाए, पर रिज़ल्ट्स बहुत ही अच्छे थे। पर इसके रिज़ल्ट्स बहुत ही अच्छे थे। जब भी मैं ऐसे नॉर्मल कैम लेके विदाउट एक्सटर्नल माइक में यूज़ करता था तो मेरा भी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होता था, तो मेरे लिए बहुत अच्छा था वो। आपका पता नहीं, अगर आप नॉर्मली यूज़ करते हैं या मोटो ब्लॉग के लिए यूज़ करते हैं तो बस यही एक जुगाड़ था। अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हैं तो ये मॉड का आपको कोई काम नहीं है, या ये मॉड आपके लिए है नहीं तो आप एक्सटर्नल माइक ला के यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका कैमरा वारंटी में होगा तो प्लीज़ आप ये करो मत। वारंटी ख़त्म हो जाने दो, उसके बाद जो करना है वो करो, नहीं तो आपको वारंटी क्लेम करने में इशू हो जाएगा अगर कुछ प्रॉब्लम हो गई तो चलते हैं वापस, इसे असेंबल कर देते हैं इन 3, 2, 1। ये है मेरा एक्सर का हेलमेट। तो इसके अंदर मैंने एक माइक्रोफोन लगाया है। एक मिनट में फ्लैश चालू कर देता हूँ। तो इसके अंदर मैंने ये वाला माइक्रोफोन लगाया है। तो आप देख सकते हैं ये हेलमेट बहुत दिन से यूज़ नहीं किया है, इसमें फंगस पकड़ गया है। तो आज नहीं तो कल मैं इसको वॉश कर दूँगा। तो इधर ये मैंने एक जुगाड़ करके माइक फिक्स किया है और उसके अंदर से 3.5 mm का ऑक्स वायर, जो डायरेक्टली एक कन्वर्टर के थ्रू, तो ये है कन्वर्टर, ये जाएगा इसमें और ये लग जाएगा ये कैम में। तो ऐसा कुछ सेटअप होता है, बस ये बाहर लटकता है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाहर लटकेगा तो भी। और ये जो माइक्रोफोन है इसका ये भी कुछ 200 या 300 रुपये का है। मैं आप लोगों को बोलूँगा कि 3 या 4 हज़ार माइक में डालने से अच्छा बस ये 200-300 वाला डबल डेडकेट वाला माइक ले लो। ये स्टीरियो माइक है, लेफ़्ट एंड राइट वाला। तो मैंने इसे हॉट ग्लू से चिपकाया है, आप देख सकते हैं इधर भी। तो ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है विंड नॉइज़ रिड्यूस करने के लिए। और जो मैंने मॉड बताया वो भी।
इट्स ऑल फॉर द डे। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो गाइज। इफ यू लाइक द वीडियो डू कमेंट, लाइक, शेयर, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो। अरे भाई, भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, प्लीज भाई, मैं भाई समझ के बोल रहा हूँ दोस्तों, प्लीज आप वीडियो देखिए, दिल से लगता है भाई, आप समझ ही सकते होंगे। प्लीज प्लीज भाई, मेरे दोस्त हो, सब मेरे दोस्त हो, प्लीज प्लीज भाई।